अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हाज़िर हुआ हूँ आपकी खिदमत में दोबारा एक नई वीडियो के साथ। ज़ेब्रा फिंच का एक छोटा सा सेटअप है जिसमें आप देख सकते हैं कि माशाल्लाह से पेयर्स अपने इस टाइम पे खुराक खा रहे हैं। और आपको मैं दिखाता हूँ कि कौन कौन से कलर मेरे पास अवेलेबल हैं।